अरे डॉक्टर साहब, जरा इस मेरे पोते को देख लो आप पहले। क्या हुआ इसे? अरे बड़ी खतरनाक खांसी है। अच्छा, अरे कहाँ गया? वो ठीक है, मैं वहीं जाता हूँ। अरे कहाँ गया? यहाँ से गया। अरे डॉक्टर साहब झूले पे आ गया। अबे कहाँ गया बे? अरे डॉक्टर साहब, अरे ये तो क्लिनिक में आ गया। आप यहाँ जाइए, आ जाइए। अबे मैं नहीं देखूंगा। अरे बेटा, अबे कौन सी खांसी है तेरी? चल किसी और को दिखाते। अच्छा चलो चलो, घर पहुंच जाएगा।